अरे ना मर्दों, किसी की गरीबी का मजाक उड़ाना बंद करो। अरे तुम्हारी तरह बाप दादा के दौलत पर नहीं उड़ रहे हैं, खुद के दम पे बन रहे हैं। और जो चीज मैं कर रहा हूँ ना, कोई एक रात का जुआ नहीं है जिसे खेल कर रातों रात करोड़पति बन जाऊंगा। अरे देर से आऊंगा लेकिन तुम्हारी रातों की नींद उड़ा कर जाऊंगा। औकात की बात की हो ना, औकात तो अब हम बताएंगे क्या होती है औकात। अरे जितना तुम्हारा पूरा खानदान कमाता है ना, उससे कई गुना ज्यादा हम अपने माँ बाप के ऊपर उड़ाएंगे। बस थोड़ा सब्र करो, लेकिन औकात का बदला औकात से ही लेंगे बस।